अब इसका हम एग्जॉस्ट साउंड चेक करते हैं। अभी देखिए नॉर्मल कितना आ रहा है। स्टार्ट करते हैं। अब हमें सर बताएंगे कि इसका कैसे कैसे यूज़ है। चलिए शुरू करते हैं। चलिए सर। इस गाड़ी को जैसे हम इस टाइम इसका इंजन बंद है, कट ऑफ है इसका इंजन। इसको जब स्टार्टिंग यहाँ पे लाते हैं तो इसका इग्निशन है जो गाड़ी को रीड करता है। उसके बाद हम इसको इस तरफ करेंगे तो ये सेल्फ स्टार्ट हो जाएगी, गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। ओके, एंड इसका ये हैज़ार्ड लाइट है। जैसे अब चारों इंडिकेटर आफ्टर मार्केट से करवाते हैं तो ये इसमें इनबिल्ट ही कंपनी ये दे रही है फीचर। इसको हम इस साइड को करेंगे तो आपके चारों इंडिकेटर हाई बीम्स, स्नो एंड बारिश में, नाइट के टाइम पे आप जहाँ पे राइड रूट करते हैं तो उसके लिए सेफ फीचर ये दे रखा है, सेफ्टी वाई फीचर मतलब हैज़ार्ड लाइट। ठीक है। एंड देन इसको हम यहाँ से बंद करेंगे तो ये यहाँ से ऑफ हो जाएगा, बंद हो ठीक है। जाएगा। अब हम दूसरी साइड चलते हैं। और इसका यहाँ से है हाई बीम एंड लो बीम। ये पासिंग का है, जैसे आप किसी को राइट में रास्ते में जाते हैं, आपने साइड लेनी है तो उसको ये डिपर मारेंगे एंड वो आपको साइड दे देगा। एंड यहाँ से इसके राइट इंडिकेटर, सिंगल इंडिकेटर यहाँ से हैं, इस तरफ को, और ये आपका हॉर्न आता है, हॉर्न। और ये आपका आई स्मार्ट बटन है जिससे आप अपना टाइम सेट कर सकते हो, ट्रिप सेट कर सकते हो कि आपका यहाँ से कहाँ तक कितनी दूर तक चेस कर चुके हो। ठीक है, और इससे टाइम सेट भी हो जाता है और ट्रिप ट्रूप एवरीथिंग इज सेट फॉर दिस बटन। अब इसके मीटर कंसोल पे चलते हैं। और ये देखिए इसके सारे फीचर यहाँ पे आपको इग्निशन देख जाएंगे। ये पेट्रोल का है, ये इंजन का है, ये ABS का है और ये बैटरी का है। और ये तो आपको पता ही होगा कि न्यूट्रल का साइन है। इसमें जैसे यहाँ से टाइम यहाँ से हिलाओ मूवमेंट ऐसे, ये देखिए यहाँ से आपको टाइम भी आएगा कि आपको क्लॉक अपना AM PM कुछ भी कर सकते हो, यहाँ से आपको सेट कर सकते हो। उसके बाद और यहाँ से आपका इकोमीटर आता है और ये आपका आता है ट्रिप A कि अब यहाँ से जब आप कहीं भी जाते हो तो कितना आप चेस कर चुके, चला चुके हो बाइक, वो भी बताएगा आपको। और ट्रिप 2 का मतलब होता है जब आप नेक्स्ट टाइम कहीं घूमने फिरने जब बाइक लेके जाते हो तो उसको भी आपको बता देगा। और ये आपका आता है ट्रिप ऐप, जब आपकी यहाँ पे फ्यूल का साइन आता है और तो ये गाड़ी बता सकती है कि आप कितना किलोमीटर आप गाड़ी चला चुके हो और कितनी चलेगी। ठीक है, ये था स्पीडोमीटर भी इसका डिजिटल मीटर कर दिया है, सिंपल से काफ़ी चेंज कर दिया है कि आपको नाइट में भी दिक्कत ना आए। हाफ एनालॉग हाफ डिजिटल, यस, ऐसा है इसका कुछ। डिजिटल कंसोल। अपना DP मीटर ऑन कर लेते हैं। अब हम आपको दिखाते हैं इसका इग्निशन साउंड। अभी देखिए नॉर्मल कितना आ रहा है। अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। अब आप सुन सकते हैं, देख सकते हैं कि कितना आया। इसमें सिंगल हॉर्न मिलता है। इसका साउंड चेक करते हैं। अब इसका हम एग्जॉस्ट साउंड चेक करते हैं। अभी देखिए नॉर्मल कितना आ रहा है। स्टार्ट करते हैं।
बाइक को बाहर लेके आ गए शोरूम से। यहाँ पर साउंड चेक करते हैं एग्जॉस्ट का कितना है। अभी देखिए नॉर्मल कितना आ रहा है। और खोलते हैं धीरे धीरे कितना डीबी तक जाता है। आप हमें कमेंट करके बताएं कि कितना साउंड गया है हाई। देखिए लाउड कितना गया था। अब हमने बाइक को ऑफ कर दिया तो नॉर्मली साउंड कितना है। ऑन का साउंड पहले हमने अंदर चेक करा था, अब बाहर देखते हैं। अभी देखिए नॉर्मल कितना आ रहा है। प्रेस करते हैं। कमेंट करके बताएं कि लास्ट कितना गया हाई डीबी साउंड। अब हम आपको हज़ार स्विच का फंक्शन दिखाते हैं कैसे वर्क करता है। देखिए इस टाइप से रेनी सीज़न में और फोकी सीज़न में आपको यूज़फुल होगा ये फीचर। आप पीछे से भी चेक कर सकते हैं कि कैसा लुक दे रहा है हज़ार स्विच पर कैसे करता है। देखिए इतना अच्छा लग रहा है। ये डिस्प्ले क्लच, स्लीपर क्लच नहीं आता है। देखिए सर, हमने यहाँ से आपका मीटर ऑन कर लिया ये, ठीक है जी। उसके बाद हम यहाँ पे आ जाते हैं, इसका इस टाइम यहाँ पे इंजन ऑफ है, ठीक है जी। उसके बाद हम आगे इग्निशन पे, ओके। इग्निशन के बाद फिर हम आएंगे सेल्फ पे, ठीक है जी। देखिए सर, इसमें एक तो हाफ एनालॉग मिलता है आपको और एक हाफ डिस्प्ले मिलती है। मीटर है, ठीक है जी। इसमें ये आपका आता है इंजन का साइन, ठीक है जी। इंजन के साथ बाद आता है फिर ABS जो एंटी ब्रेक सिस्टम कहते हैं इसको। उसके बाद आता है ये बैटरी का इग्निशन। उसके बाद आता है फ्यूल का, ठीक है जी। उसके बाद इसमें आपको गियर शिफ्टिंग भी बताएगा कि कौन से आप गियर में गाड़ी चला रहे हो। उसके बाद आपको यहाँ पे टाइम भी आएगा, फ्यूल इंडिकेशन भी आएगा और आपका ट्रिप A, ट्रिप B और आप इसमें ट्रिप B और ट्रिप F भी देख सकते हैं, ठीक है। अब हम आपको हंटर बाइक का इग्निशन ऑन करके दिखाते हैं। अभी देखिए नॉर्मल कितना आ रहा है। ऑन करते हैं।
हंटर बाइक में आपको सिंगल हॉर्न मिलता है। हम आपको प्रेस करके दिखाएंगे कितना लाउड साउंड जाता है। अभी देखिए नॉर्मल कितना आ रहा है, प्रेस करते हैं एक बार और। अब हम आपको हंटर बाइक का एग्जॉस्ट साउंड सुनाते हैं कितना लाउड जाता है। अभी देखिए नॉर्मल कितना आ रहा है, स्टार्ट करते हैं। अब हम आपको हंटर बाइक का एग्जॉस्ट को थ्रॉटल देंगे कितना लाउड जाता है। अभी देखिए नॉर्मल कितना आ रहा है, स्टार्ट करते हैं, थ्रॉटल देंगे। धीरे धीरे हम थ्रॉटल देते हैं। एक बार और। आप कमेंट करके बताएं हाईएस्ट कितना गया। ये आप देख सकते हैं कितने अच्छे पिलियन के लिए फुट रेस्ट मिलते हैं। ये देखिए, और आप यहाँ पर ऐसे रखेंगे तो यहाँ पर स्पोर्ट भी है, देख सकते हैं। ये राइडर के लिए इतने अच्छे हैं, फ्लेक्सिबल। ये अगर नीचे गिरती है तो फोल्ड हो जाएगा। और ये ब्रांडिंग करके रॉयल एनफील्ड की। ये गियर के लिए देख सकते हैं। ये राइडर के लिए है, ब्रेक है, काफ़ी अच्छी लुक है इसकी। टेल लाइट इसमें एलईडी मिलती है। इसमें आपको हेलोजन लाइट मिलती है, इंडिकेटर भी हेलोजन मिलते हैं। ये देखिए इसमें 1000 स्विच ऑलरेडी कंपनी फिटेड मिलता है, कितने अच्छे लग रहे हैं। देखिए इसकी टेल लाइट है, साथ में इंडिकेटर, कितनी अच्छी लुक आ रही है। बाइक स्टार्ट करते हैं, हेडलाइट का लुक बताता है कैसा लगेगा। देखिए हमने स्टार्ट कर दिए, हाई बीम, लो बीम, और आप अंदर देख सकते हैं रॉयल एनफील्ड का लाइट में भी लोगो लगा हुआ है, आर लिखा हुआ है, कितना अच्छा लग रहा है। ऐसा है इसका कुछ हेडलाइट का लुक। अब देखिए ब्रेक मार के हम इसकी पीछे की टेल लाइट दिखाते हैं आपको, ऐसे ब्लिंक करती है। फिर ब्रेक, ये देखिए, ये देख सकते हैं आप। राइट इंडिकेटर ऑन करेंगे, देख सकते हैं आप, राइट इंडिकेटर, लेफ़्ट इंडिकेटर। ऐसा है इसका कुछ